Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका नवीद दोस्त। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू उर्दू एंड मेमोरी। तो दोस्तों, आप अपनी मोबाइल में फ्री म्यूज़िक कैसे लाएं, रिंग टोन कैसे लेके आएँ दोस्तों। जो हमारे पास कॉल वगैरह मैसेज वगैरह आए तो दोस्तों हमारे पास ट्यून बजनी चाहिए। तो दोस्तों हमारी मोबाइल में होती हैं, ज़्यादा नहीं होती है दोस्तों, कुछ कम होती है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त एप्लीकेशन लेके आया हूँ। तो दोस्तों वो ये एप्लीकेशन है, ये फ्री में, आपकी ना इंटरनेट डेटा होगी ना ही आपकी कोई वाईफाई लगी होगी आपके मोबाइल में। तो दोस्तों इसमें आप सिर्फ इंस्टॉल करेंगे, नॉर्मल इंस्टॉल करने के बाद आपको इसमें बहुत सी टूनें मिल जाएंगी दोस्तों। आपको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैंने ओपन किया इसको, कुछ वेट करना पड़ेगा दोस्तों। वेट करने के बाद फ्री टून मिल जाएगी, बहुत सी सारी की सारी फ्री टून मिल जाएगी दोस्तों। मैं आपको सुना देता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारी टूनें हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें आप ऐसे करके जोन सी आपको पसंद आए दोस्तों, जोन सी आपको पसंद आए उसको आप क्या करना पड़ेगा, आपको अगर कॉल पे रखनी है या अपनी अलार्म पे रखनी है दोस्तों, आप पहले ये टून सुने। है, इसमें बहुत सारी टूनें मिल जाती है। आप देख सकते हैं कितनी है दोस्तों, आप देख सकते हैं। देखो दोस्तों कितनी है दोस्तों। ये तीन जो लाइनें लगी हुई है, इस पे क्लिक करके आप किसी पे भी सेव कर सकते हो, अलार्म पे सेट कर सकते हो, मैसेज पे सेट कर सकते हो और नोटिफिकेशन बेल पे सेट कर सकते हो दोस्तों। ये ज़बरदस्त एप्लीकेशन है दोस्तों। तो दोस्तों ये ज़बरदस्त एप्लीकेशन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो दोस्तों अगर आपको पसंद आए इस एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड करें। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दिया है, आप जाके सिंपली इसको डाउनलोड करें। दोस्तों ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, फ्री में इतनी हमको टूनें मिल रही हैं दोस्तों। ना ही हमारे पास इंटरनेट डेटा है, ना ही हमारे पास कोई वाईफाई है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ना ही हमारे पास इंटरनेट डेटा है, ना ही हमारे पास डेटा ऑन है। देखो ठीक है दोस्तों, ना डेटा ऑन है, ना ही हमारे पास वाईफाई डेटा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, जाके आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करें दोस्तों। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों। इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के पास, जो आप कोई फ्रेंड जो ऐसी चीज़ें ढूंढता है, तो दोस्तों उसके पास ये वीडियो शेयर करें। और फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। जैसे कि ये बेल आइकन आप दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, आपको बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो दोस्तों जैसे कि ये बेल आइकन है, ठीक है दोस्तों, ऐसे बेल आइकन को दबाना मत भूलना दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे क्या होगा, मेरी रोज़ जो वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों, बड़ी आसानी से। तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी थी दोस्तों, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।